चिकन कोर में खागी है डाइने, इन्हें खिलाऊंगी मैं कुत्ते का शोरवा। क्या भाई साहब, आज तो भाई कुत्ते का मीट खिला रही है। अरे भाई वो ये तुम्हारी देखिए। बहन आ रखी थी ना, तो मैंने सोचा देसी मुर्गा बना लूं। ए मेरी जान कितनी अच्छी है तो देसी मुर्गा बना कर रोटे लेकर आऊं। चांद, ओ चांद रुक जा। क्या भाई साहब, पीछे से भाग कर कहाँ जा रहे हो? अबे तुझे पता तेरी घरवाली कुत्ता डाव फिर रही है, कुत्ता डाव फिर रही और उस कुत्ते को घर लेगी वो। कर लेगी, इनने कर दिया मेरी बाड़ों का नाश। सकीना कैसा लगा मुर्गा? अच्छा भाई साहब, ये ओ देखिए भाभी जी, भाई आपके तीनों हाथ बहन में इसके तो भाग जादू गई है, है पेट जादू। भरकर। सकीना पेट भर। तन्ने मेरी बहनों को कुत्ता खिलाया। कुत्ता क्या भाई? शुक्र कर मेरे हाथ सुअर नहीं लगा, सूर्यों को सुअर खिलाती है।